वेलकम बैक, सुस्वागतम दोस्तों। आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। खांसी 3 प्रकार की होती है। सूखी कफ यानी ड्राई कफ, एंड बलगम वाली खांसी यानी मॉइस्ट कफ उसको बोलते हैं, और एक होती है वूपिंग कफ यानी काली खांसी। तो आज हम बात करने वाले हैं काली खांसी के बारे में। काली खांसी यह एक संक्रामक बीमारी है जो कम्युनिकेबल है, एक दूसरे में फैल सकती है, जिसमें खांसते वक्त कफ आता है और सांस लेते वक्त ऊँग की आवाज़ सुनाई देती है। अब इसके साइन सिम्टम के बारे में जाने तो सर्दी जुकाम होता है, बुखार हो जाता है, उल्टी भी हो सकती है। अगर यह बीमारी बहुत दिनों तक रह जाए और बढ़ जाती है तो बहुत तकलीफ़ देने लगती है, जैसे खांसी के दौरे पड़ने लगते हैं, शरीर नीला पड़ जाता है, सांस लेने में तकलीफ़ होने लगती है। खांसी के दौरान उल्टी भी हो सकती है। खांसी में गाढ़ा बलगम निकलता है। खांसी का दौरा बार बार पड़ता है। और इस खांसी की एक और पहचान होती है कि खांसी रात में ज़्यादा बढ़ जाती है और इसके दौरे भी आने लगते हैं। अब ट्रीटमेंट में बात करें तो बड़ों में एंटीबायोटिक दिया जाता है, जैसे AG 500 mg की एक गोली रोज़ाना 3 दिनों तक। कफ सिरप में बात करें तो एम्ब्रोडिल डी सिरप आता है जो कॉम्बिनेशन मेडिसिन होता है, एक चम्मच 3 टाइम दिया जाता है। और इसके साथ में शॉर्ट कोर्स का स्टेरॉइड दिया जाता है, जैसे ओमनाकोटिल 5 mg की टेबलेट एक गोली सुबह शाम 5 दिनों तक दी जाती है। और बच्चों में बात करें तो ड्रॉप या सिरप आता है AG 100 mg या 200 mg का, वो डोज के अनुसार बच्चों को 3 दिन तक दिया जाता है। और सिरप में एस्कोरिल डी सिरप आता है जो बच्चों के लिए एक चम्मच 3 दिनों तक दिया जाता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेटिव लगा है, तो इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही और अच्छे वीडियो जानने के लिए। धन्यवाद।